रिगार्डिंग व्यूज, रिगार्डिंग स्टोरीज। सो जस्ट लाइक दैट आपण जीवनरे जेतेबेले किछि गोटे काम करूछंती, आपण जानूछंती कि एही कामटा ठीक ना भूल। मनुष्य को सबुबेले कहाजाए कि आपण माने ठीक काम करंतु, भूल काम करंतु। यू ऑलवेज ट्राई टू डू द राइट थिंग्स नॉट द रॉन्ग थिंग्स। जोटा भूल काम सेटा करिबा उचित नुहे। ଏହାକୁ ନେଇ ବହୁତ ବିତର୍କ ରହିଛି ଜୀବନରେ, ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଜମରେ ମଧ୍ୟ ତାଠୁ, ମିଡ଼ିଆରେ ମଧ୍ୟ ତାଠୁ କୌଣସି ଏହା ଅଲଗା ନୁହେଁ। ସୋ ହ୍ୱେନ୍ ଏଭର୍ ୟୁ ୱେ ଆର୍ ଟକିଂ ଅଫ୍ ଏଥିକ୍ସ ଇନ୍ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଜମ୍, ଏଟ୍ ଦ ଟାଇମ୍ ୱି ମଷ୍ଟ ନୋ କି ହ୍ୱାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଜଷ୍ଟ ଏ ମିନିଟ୍ ଆଇ ଆମ୍ ମ୍ୟାଡାମ ସାର୍ ଡିସକନେକ୍ଟ ହେଇଗଲେ କି? ନାଇଁ ସାର୍, ସାର୍ ଲାଇନ୍ରେ ଅଛନ୍ତି, ତାଙ୍କର ମାଇକ୍ଟା ମ୍ୟୁଟ୍ ହେଇଯାଇଛି। ଓକେ, ନାଓ ମାଇକ୍ ଇଜ୍ ଅନ୍। ହ୍ୟାଲୋ, ନାଓ ୱିଲ୍ ଷ୍ଟାର୍ଟ ବିକଜ୍ ମାଇ କ୍ୟାମେରା ୱାଜ୍ ୟେସ୍ ସାର୍, ଇନ୍ ଦି ରାଇଟ୍, ମୋର କ୍ୟାମେରାଟା ଟିକେ ଭୁଲ ପୋଜିସନ୍ରେ ଥିଲା, ତାକୁ ମୁଁ ଠିକ୍ ପୋଜିସନ୍କୁ ଆଣିଦେବି। ଓକେ, ନାଓ ୱିଲ୍ କଣ୍ଟିନ୍ୟୁ। ତ ହ୍ୱେନ୍ ଏଭର୍ ୟୁ ଥିଙ୍କ୍ ଅଫ୍ ଏଥିକ୍ସ ଇନ୍ ଲାଇଫ୍, ସୋ ଇନ୍ We should know what is right and what is wrong. The same thing apply in media also. Our agenda is to know what we will do. When we will work for media, amko dekhibaku padibo ki ame kon karibaku padibo. Journalism is all about truth seeking, and so it is the law. Ame ସତ୍ୟର ଅନୁସନ୍ଧାନ କରୁଛି। ସାମ୍ବାଦିକତାରେ, ମିଡ଼ିଆରେ ଆପଣମାନେ ସତ୍ୟର ଅନୁସନ୍ଧାନ କରୁଛନ୍ତି। ଯେହେତୁ ଆପଣ ସତ୍ୟର ଅନୁସନ୍ଧାନ କରୁଛନ୍ତି, ଆପଣମାନେ ଜାଣିବା କଥା କେଉଁଟା ଭୁଲ ଆଉ କେଉଁଟା ଠିକ୍, କେଉଁଟା ସତ୍ୟ ଆଉ କେଉଁଟା ମିଥ୍ୟା। କାରଣ ଆମକୁ ପରିବେଷଣ କରିବାକୁ ଅଛି ସତ୍ୟ, ଆମକୁ ମିଥ୍ୟା କୌଣସି ଜିନିଷ ପରିବେଷଣ କରିବା ନାହିଁ। ୱି ହାଭ୍ ଟୁ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟ ଦ ରାଇଟ୍ ଥିଙ୍ଗସ୍, We don't have to present any wrong things. This is the point. So, in a profession of media and in a profession of journalism, emti anek samay ase jete bele amku gote nispatti nabare dvidha srishti hue man bhitare. There is a confusion in our mind ki whether whatever we are doing, whether that is right or that is wrong. Some people are doing wrong intentionally. That is also there. ବହୁତ ଲୋକ ଅଛନ୍ତି ଯେଉଁମାନେ ମିଡ଼ିଆ ଏଥିକ୍ସକୁ ପାଳନ କରନ୍ତି ନାହିଁ, ସେମାନେ ଜାଣିକି ଭୁଲ ଜିନିଷ ବି ଲୋକଙ୍କୁ ଦିଅନ୍ତି। ବଟ୍ ଆଜ୍ ଏ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଜମ୍, ଆଟ୍ ଏ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ ଅଫ୍ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଜମ୍ ଆଣ୍ଡ ମାସ୍ କମ୍ୟୁନିକେସନ୍, ହ୍ୱେନ୍ ଏଭର୍ ଇନ୍ ଫ୍ୟୁଚର୍ ହ୍ୱେନ୍ ୱିଲ୍ ଜଏନ୍ ସମ୍ ଅର୍ଗାନାଇଜେସନ୍, When will you work for the organization? If we know what is right and what is wrong, then only we can serve the truth. This is the point one in media ethics. So, there are many things which are acceptable by social norms, and there
many things which are not acceptable by social, unacceptable by social norms. And there are many things which are acceptable by legal standards. And there are many things which are not acceptable or unacceptable by legal standards. So, आमे सेतेबेले गोटे प्रकृत डिसीजन आ प्रकृत निष्पत्ति नै परिबा जेतेबेले आमे जानि परिबा कि कोटा एक्सेप्टेबल बाय सोशल लॉ आ कोटा एक्सेप्टेबल बाय लीगल स्टैंडर्ड आमे जदि ए जिनसटा को न जानिबा ताहेले कोन हो आमे जेतेबेले निष्पत्ति नबा आमे निजे जानिपरिबा नहीं कि आमे जो निष्पत्तिटा नौले से निष्पत्तिटा भूल ना से निष्पत्तिटा सो माय डियर स्टूडेंट यू आर इन अ प्रोफेशन व्हिच इज वेरी चैलेंजिंग मीडिया इज अ प्रोफेशन वेयर आई एम वर्किंग फॉर लास्ट 30 इयर्स दिस इज very challenging field. And if you will not accept the truth, if you will not accept the norms, if you will not accept the legal standard, then what happens? You cannot survive in this field for a long time. There may be some disconnection. Yes, sir, I'll give. We have to wait. Gunners, you have to wait. Yes, sir, has come. Connection there. सर अपन माइक को ऑन कर यार माइक ही ऑन है कॉल आसी वाला गुटे कॉल आसी वाला प्रॉब्लम है गुड आफ्टरनून सर हेलो नाउ गेटिंग आई थिंक सो मुझे जोटी छाड़ी थी से पुणी आउ थे कहीदे कारण किसी लोक बोध शुणी पार नी सो वी हैव टू वर्क आमको काम करने को पड़ भूल आउ ठीक यहाँ है एथिक्स एवं ये एथिक्स भितर आम जिते काम करवा वी हैव टू सीक ट्रुथ एंड रिपोर्ट इट आम सत्यर अनुसंधान करवा सत्य को आम खोजा एवं सत्य रही आम परेषण करवा कहीं परेषण करवा कारण कोर भैल्यू जहाँ मीडिया एथिक्स जहाँ कोर भैल्यू जहाँ को कहुच्छे आम जी कोर भैल्यू यहाँ परेषण करवा जनसाधारण मध्य ग्रहणीय हम इट विल बी एक्सेप्टेड बाय द पीपल एंड यू कैन बिल्ड रेपुटेशन दिट इज मोस्ट इंपोर्टेंट इन जर्नलिज्म आपण देखिथिबे आजिकाली बहुत लोक सांबादिकमानक विषय में बहुत किछि कथा कहती बट देर आर मेनी पीपल इन द सेम फील्ड दुनिया रे एमती कोनसी प्रोफेशन नाही ड्यूटी सलो किंबा सब लोक खराब ठीक सेफ्टी सांबादिकता रे भी आपण माने देखिथिबे कि लोके सेमानों को पसंद करती जो माने मीडिया एथिक्स को पालन करी खबर परिवेशन करती दो जो अबाइड बाय द नॉर्म्स एंड दो जो सर्व द न्यूज
with media ethics. Then, if we will serve the news with ethics, and for any news, any information, you are accountable to people. You are accountable to people because if you search something and in later on, आपण जाणले की एटा गोटे भूल कथा परिवेशन करागला ताहले सेते आपणकर भी क्षति हबो आपण जो कंपनी पे काम करछंती तार भी क्षति हबो जो मीडिया हाउस पे काम करछंती तरा प्रिंट मीडिया हो इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया हो किंबा डिजिटल मीडिया हो तार भी क्षति हबो तेणु आमर काम हला आमे इंडिपेंडेंटली विल अबाइड बाय द एथिक्स एंड विथ these ethics will serve the people so that we will give the proper information to people. किछि समय पे आपण माने चिंता करू म आपण मानु को गोटे टारगेट दउ गोटे भाभी तंतु एटा चिंता करबा पे गोटे दउ छी एते तो हमर रेकॉर्डिंग ओपन नहीं है आपण माने उत्तर दे परिबे नहीं मोर प्रश्न रहबे आपमनका सामनारे गोटे एमती परिस्थिति आसीबो जोटी आपण गोटे खबर परिवेशन करबा पई चाहुचंती एवं आपण देखिबे कि सेठी ए खबरटा परिवेशन कले समाज रा किछि गरीब श्रेणी रा लोकंकर लाभ हबो किंतु मीडिया लॉ मीडिया एथिक्स हिसाब रे सेतिरे किछि समस्या रहि पारे से खबर रे बहुत लोग कहते कि खबर जो मैंने परिवेशन कर दोज हु आर सर्विंग न्यूज दे सुड बी इम्पार्शियल निश्चय इम्पार्शियल निरपेक्ष हवा कथा कितु जिते बड़े सांबादिक हिसाब से आपणकर सामने गोटे जिनस आसो कि खबर परिवेशन कले बोधे समाज कि जो मैंने सुविधा सुजोग पा नहांती समानकु किछि अधिका सुजोग मिली परिबो समानकर जीवन रो मानदंड रे किछि उन्नति हि परिबो ताहेले आपण सेठी आपण जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट हो से जगह रे आपणकर निष्पत्ति हबो कि मु समानकर पई काम करबी समानकर पई सत्य होइबी जो मानकर स्वार्थ को मु रक्षा करि पारिले समाज किसी उन्नति हम समाज किसी उन्नति हम बहुत समय बहुत कन्फ्लिक्ट आसे एवं कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट आसे नहीं पारे कल आपण क्या विरुद्ध एमती लिखा पड़ पारे से आपण जन भल बंधु हो पारे से निर्दिष्ट अफिसर सहित आपण भल संपर्क हो पारे तो व्हेनेवर You are writing some story. Do not quote or interview your family members unless you are writing a personal essay. अपन जितनी personal essay लिखो ना हाँ थी, संबंधिकता करो चंदी। पहले निचार कोणसी लोगों को लाभ है ला बढ़िया। कोणसी खबर हमें परिवेशन करवा दी ये टाइप। Second, do not report any story in which you or family members are directly involved. आपण किंवा आपणकर परिवार रा सदस्य जो कि डायरेक्टली इन्वॉल्व अच्छा जो व्यवसाय सहित जो काम सहित सीठी आम कौन सी जिनस परेषण करवा डू नॉट एक्सेप्ट गिफ्ट फॉर द सोर्स आजिकल ये गोटे नुआ चली सांबादिक मान को किसी उपहार देवाई तो ये सब जिन जो आप सोर्स से कौन सी उपहार ग्रहण करूँ दे आउ गोटे जिनस आर कि बंधु थी पारती मोर मीडिया एथिक्स कौन रही जगार आपण को महाभारत भाई निष्पत्ति ना पड़े एक निष्पत्ति आपठ न्याय सहित रेल स्टे विथ द जस्टिस विल स्टे विथ द ट्रुथ विल स्टे विथ द नॉर्म्स विल स्टे विथ द एक्सेप्टेबल लॉस आईन जहाँ कहि आप दिगरे खाली जाइए काम कर सो ट्राए टू बी फेयर एंड न्यूट्रल
That is the ethics of media. If we will fair, if we will literal, then seek out the truth and report all sides. बहुत समय कौन हुए आम जो गोटे खबर परेषण करूँ धर दिं आप गोटे ब्लॉग विषय दुर्नीति विषय गोटे खबर परेषण कर सेठी गोटे अच्छी लॉ ऑफ नेचुरल जस्टिस लॉ ऑफ नेचुरल जस्टिस कौन लॉ ऑफ नेचुरल जस्टिस है आप जो जनक विरुद्ध लिखुं आपरुद्ध दस लाइन लिखा सहित भी कथबार्ता कर आप जहाँ विरुद्ध लिखुं सहित भी कथबार्ता करते आपड़ जदि घटना को 10 लाइन लिखुं विरुद्ध तार कथा भी 2 लाइन लिख आप सब कथा लिखि सारा एक कथा लिखिदे पारे यू कैन राइट दैट एज पर द एथिक्स एज पर द रूल्स एज पर द लॉ ऑफ नेचुरल जस्टिस ये विषय पचर जा सी या कहते मतटा भी सीठी रनेक जगार सांबादिक मैंने भूल करती जिते बड़े खबर परेषण करती गोटे न्यूज र दुईटा जो सोर्स थाए आपन जो विषय लिखुं जहाँ विरुद्ध लिखुं सपक्ष लिखुं विपक्ष खबर अनेक समय विपक्ष लिखा जाए जहाँ अनेक लोक सुहाई न कि जदि ता सत्य आम लिख लिखार कौन सी समस्या ना सो यू सिक ओपिनियन ऑफ द पर्सन आपण से लोकर मध्य ओपिनियन नियंतु से जी ही था से ऑफिसर ही था व्यवसायी ही था आउ जी भी था राजनीतिक नेता ही था एवं से जहाँ कहते आपण से जगह को से कथाटा भी लगे बिकॉज यू हैव टू आइडेंटिफाई युअर सेल्फ ऑलवेज टेल ए पोटेंशियल सोर्स दे आर दैट आपण अनेक समय खबर संग्रह कला बेले जदि आपण एथिक्स को ठीक भाव में पालन न करेंगे तेल आप खबर पाइपर कारण जो मैंने आपण को खबर दे सुड बिलीव यू से आपण को विश्वास करवा से आपण को विश्वास न करेंगे तो आप खबर देवे द्वितीय जिनस एनी व्वेर इफ यू आर कोटिंग समय आपड़ जब जन को कोट कर ये लोक एक कथा कहला कहते जिते बड़े आम सहित कथबार्ता करूँ वेवर वी आर टकिंग विथ देम वी सुड टेक ए परमिशन कि सर आई विल कोर्ट आप कहते मुझे कोर्ट करी आपन ये कथाटा जो कहते जो खबर में प्रकाशित हो तो आपको कोर्ट कर यू मस्ट टेक द परमिशन दैट इज द एथिक्स दैट इज द बेसिक एथिक्स एंड यहाँ नुहे कि आप जहाँ करेंगे सबूत सब जिन ठीक हम आम जी शहेटा निष्पत्ति ना हो पारे 90टा आम निष्पत्ति ठीक हम 10टा निष्पत्ति भूल पर जी आम जाना लेटर ऑन व्हेन यू नो कि व्हाट एवर यू हैव डन दैट इज ए मिस्टेक देन व्हाट इज योर ड्यूटी We don't have to argue. We have to accept our mistakes because you can learn from your mistakes. That will add to your credibility. I have seen people who are accepting their mistake. जो मैंने तंगर भूल को मानी जानती सामना लोकंकर मनरे से लोकर उपरे सम्मानटा आहरी बढ़ी जाए मु गोटे भूल करी भी भूल भी मानी भी नहीं तेल कौन हम देन व्हाट विल हैपन अल्टीमेटली द पर्सन हु इज अफेक्टेड विल नॉट कीप रिलेशनशिप इन फ्यूचर से आप सहित भविष्य संपर्क रखी आपको खबर देवन आपन कौन प्रश्न पचारे उत्तर देवन एंड हाउ विल सर्व एज ए जर्नलिस्ट So if there is any mistake, what will do? You will just accept your mistake. These are some of the media ethics in simple, which we have to follow and we have to accept while
will serve for any organization. Then come to media laws. Like any profession, media has also many laws. Sir. Yes. Sir, I have a doubt. You will ask the doubts in the end. Okay. Okay, sir. I will give you time at the end of the session. Okay sir. Thank you. Then okay, you will ask just one. But later on, everyone will ask after the session only. Okay, tell your name first. Hello. Sir, after the session is over, the student can able to ask. Okay. You will be getting sufficient time. Right now, if you want some question, you can put in the text box. There is a chat. You can put a question later on, sir. Okay. No problem. Should I continue? Hello? Yes, sir. Yes, sir. Okay. No problem. So, whenever we'll talk of mass media laws, first we should know we have a constitution with us. The constitution, which is passed in the Constituent Assembly, and we all the citizens are abide by Indian Constitution. Media is also a part of law which will follow Indian Constitution. आम भारत जो संविधान जहाँ कि 1946 नवंबर 26 तारीख दिन बहुत लोग जानना नवंबर 26 रे यहाँ संविधान सभा पालित होता लागू के 1950 जनवरी 26 तारीख जनवरी 26 रे आम जो संविधान को हला आम संविधान को मानवु बोली निष्पत्ति नाला सारा भारत समस्त नागरिक मीडिया भी कारण मीडिया रे जो मैंने काम करेर अल्सो इंडियन सिटीजन्स कितु प्रियर टू दैट तार आगु कि नियम थी जोटा कि कहते गोटे पास होता मास मीडिया ल गोटे 18 जून 1857 गोटे मास मीडिया लाला गैगिंग एक्ट कहते GAGGING गैगिंग एक्ट ए कौन सी भी छपा जिनस बाध्यतामूलक कि आप गोटे परमिशन देवे गोटे प्रिंटिंग प्रेस जब करा गोटे आगु गोटे नियम एवं आम जदि फ्रीडम ऑफ प्रेस कथा चिंता करवा जिते बड़े 26 जनवरी 1950 रे संविधान जिते बड़े हला जिते बड़े आमर गोटे आसला कौन फंडामेंटल राइट्स फंडामेंटल राइट्स इज वेरी मच ए पार्ट ऑफ 14 to 39 इज ए वेरी मच पार्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन ये जो फंडामेंटल राइट्स आसला एटा भी सीधा सड़क नहले मध्य गोटे प्रकार मीडिया लॉ कारण फंडामेंटल राइट रे जोटा आर्टिकल 14 रु 18 भीतर अच्छी राइट टू इक्वालिटी राइट टू इक्वालिटी माने समानतार अधिकार मीडिया रे भी आमर रहिला समानतार अधिकार राइट टू इक्वालिटी एटा भारत संविधान रे अच्छी एटा मीडिया पर्सन हूँ भारत नागरिक हूँ और एवरीवन इज वन इज टू एक्सेप्टेड बिकॉज़ दिस इज द फंडामेंटल राइट्स ऑफ देन आउ गोटे जिनस आसला फंडामेंटल राइट 19 to 21 रे जोटा आसला फंडामेंटल राइट दैट इज राइट टू फ्रीडम राइट टू फ्रीडम रे कौन कहगला राइट टू फ्रीडम रे कहगला आपणकर राइट टू फ्रीडम रे कहगला कि ऑल सिटीजन
shall have the right to freedom of speech and expression. Freedom of speech and expression. Then assemble peaceful and without harm. The right of right to freedom re bhagala. Then form associations and union. Then move freely throughout the territory of India. आमे भारत रो जेकोणसी स्थान को जाई परबा एति पई हमर कोणसी परमिशन नबार दरकार नै एबे जेहेतु पैंडेमिक एक्ट लागू हेछि एटा गोटे 1896 रो एक्ट कोविड पई लागू करा हेछि सेति पई ए जिनस ऊपर टिके कटकणा रहिछि किंतु मु कहू स्वाभाविक समय कथा आई एम टॉकिंग अ जनरल टाइम आपण कोण 21 मार्च आगरु दिल्ली बम्बई कलकत्ता गले कोण कर परमिशन आपण मगुले सुराट रु जे श्रमिक 21 मार्च आगु आसुले से कौन तार परमिशन आवश्यकता करूल ट्रेन रेस कर सो दिस इज इन आवर राइट टू फ्रीडम आमर से अच्छी राइट टू फ्रीडम रे आमर अच्छी कि आम जेकोसी जगह को जापर एहार कौन स्वतंत्र मैंने परमिशन रवश्यकता देन व्हाट इज हैपन देन रिसाइड एंड सेटल इन द एनी पार्ट ऑफ इंडियन टेरिटरीज आम भारत जेकोसी स्थान में रही पार केवल काश्मीर यह बात थिला कारण काश्मीर 370 थिला सेथिरे सेठी अन्य लोक मैंने जमी किणी पारे वर्तमान से जिनसा भी वर्तमान उठी जाइए वर्तमान सारा भारत में जेकोसी स्थान में रही पार राइट टू फ्रीडम देन प्राक्टिस एनी प्रोफेशन टू कैरियर एनी ऑक्युपेशन ट्रेड्स और बिजनेस आम जेकोसी व्यवसाय जेकोसी चाकरी कर एथिपे संविधान रे हमकु कोनोसी मना करा जे देयर इज नो रेस्ट्रिक्शन कि आमे एटा करि परिबा नै एई चाकरी एई करि परिबा नै चाकरी से करि परिबा नै कि एई व्यवसाय से करि परिबा नै व्यवसाय से करि एंती किछ नै आबा जे त नियम कानून भीतर करि हम वी कैन डू दैट एटा होची राइट टू फ्रीडम जोटा भारत रो संविधान रे बद्ध अछि यहा परे आपनकर आउट जिंस होय हला जोटा आसला राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन आर्टिकल 23-24 राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन देन राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन जे कोनोसी धर्म आमे नै परबा 25-28 जोटा आर्टिकल फंडामेंटल राइट देन कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट्स दिस इज वेरी मच डिटेल्स इन योर बुक नंबर 2 आपणकर 2 नंबर बही जोटा अछि डीजीएमसी सीजीएमसी रे आपण जो माने पढुचंती एटा हला बही नंबर हला आपणकर डीजीएमसी 1 ब्लॉक 4 रे आपणकर मीडिया लॉ रे आपणकर चैप्टर 14 3 रे एटा पूरा डिटेल्स भाबरे 14 रे अछि 14 रे पूरा डिटेल्स भाबरे अछि कि फंडामेंटल लॉ रो को को जिंस हमकु ता माने मानिबा को पडिबो एवं ए जो फंडामेंटल राइट्स रो जो जिनस मैंने अच्छी यहाँ जोटा भारत सब नागरिक उद्दिष्ट यहाँ मीडिया उद्दिष्ट यहाँ किसी अलग ना देन कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट संस्कृति और शिक्षागत अधिकार यहाँ भी फंडामेंटल राइट्स अच्छी 29-30 यह बात दे भारत संविधान में आउ गोटे जिनस अच्छी जोटा कि मीडिया लॉ पढ़ा जाए से डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी यहाँ फंडामेंटल राइट्स भाया एक्जिक्यूटेबल नुह कि डीपीएसपी डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी जोटा अच्छी ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ स्टेट पॉलिसी जरिया रे विभिन्न राज्य मान को जो विभिन्न गोटे उपदेश स्तर जिनस दि जाए यही जिनस गुड़ाक से मैंने पालन करें कारण फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन जोटा आर्टिकल 19 रे अच्छी से आम तार व्यवहार करोटे मीडिया रे आम तार व्यवहार करें कौन व्यवहार कर आर्टिकल 19 कौच कि ऑल सिटीजन शैल हैव द राइट ऑल सिटीजन शैल हैव द राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन जस्ट लाइक ए जर्नलिज्म जर्नलिस्ट हैज ऑल्सो राइट टू फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन But how far which you can implement this freedom? A freedom को अपन कितने दूर
उपयोग करें निजर कार्य क्षेत्र में कारण निजर कार्य क्षेत्र में आप जिते दूर यहाँ उपयोग करें आप तथ्य संग्रह करते तथ्य परेषण कर दुरुपयोग हम ताहले मीडिया ल हिसाब से कंटेम ऑफ कोर्ट पार सरी आपणकर विरुद्ध आईनगत कार्यानुष्ठानपर एवं कौन सी लोकर व्यक्तिगत जीवन उपर जदि कि यू विल राइट समथिंग विच विल हाव एनिवन्स प्राइवेसी और पर्सनल लाइफ देन ही कैन टेक लीगल एक्शन अगेंस्ट यू तो एमती माने नुहे कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन ऑफ स्पीच अच्छी बोली वी कैन राइट एनिथिंग यू लाइक आम जहाँ चाहिए ता कर संविधान आमको गोटे सुरक्षा व्यवस्था दे संविधान आमको गोटे व्यवस्था दे आम फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन कारण भारत सब नागरिकों जमी अधिकार अच्छी जो मीडिया पर्सन रही अधिकार अच्छी कौन फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन सो व्हेन एवर देयर इज एनी डिफामेशन जदि कौन सी जगह एमती हुए कि आपणकर जनकर मान कि तार सम्मान रे हानि हला भाया कि जिनस हुए ताहले कौन हम यू कैन टेक लीगल एक्शन अगेंस्ट द पर्सन दैट मे बी ए नॉर्मल सिटीजन और दैट मे बी ए मीडिया पर्सन एमती नुहे कि से नॉर्मल सिटीजन हेले खाली नहीं पार मीडिया पर्सन हेले से किसी कर नियम सो व्हेन एवर वी विल डू दैट आवर पॉइंट इज लॉज प्रिंट एंड मीडिया लॉ भारत में बहुत गुड़ाए अच्छी आप बाय वन देखिए इंटरनेट एंड गेट ऑल द लॉज द प्रेस एंड रजिस्ट्रेशन बुक एक्ट अच्छी प्रेस ऑब्जेक्शनेबल मैटर एक्ट 1951 अच्छी जो थे द एनएक्टमेंट प्रोवाइडेड अगेंस्ट द प्रिंटिंग एंड पब्लिकेशन ऑफ मोटिवेशन टू क्राइम एंड अदर ऑब्जेक्शनेबल मैटर न्यूज पेपर एक्ट 1956 अच्छी जो थे द स्टेटस ऑफ एम्पावर द सेंट्रल गवर्नमेंट टू रेगुलेट द प्राइस ऑफ न्यूज पेपर इन रिलेशन टू नंबर ऑफ पेज एंड साइज अच्छी एपरी बहुत गुड़ाए लॉ अच्छी से लॉ विषय में वर्तमान डिटेल गोटे पर गोटे आपको कहवाक चाहूना कारण यही विषय में 45 मिनिट बा घंटे विषय में गोटे गोटे लॉ विषय में कहवा संभव तो मुझे आपको बेसिक कतरा जिन कही रेस्ट यू कैन गेट फ्रॉम योर बुक्स सो आप बुक्स में भी से विषय बहुत विशद भाव में तथ्य अच्छी विशद भाव में आपको बही गुड़ाक पढ़ी जापर तो मीडिया लॉ जोटा आप टू बाय वन जोटा अच्छी मीडिया लॉ से अच्छी कि आवर कॉन्स्टिट्यूशन हैज गिवन मेनी राइट्स एंड फ्रीडम टू एंजॉय बट द सेम इज एप्लीकेबल फॉर ए जर्नलिस्ट ऑल्सो व्हाट ए जर्नलिस्ट राइट इन न्यूज पेपर व्हाट ए जर्नलिस्ट राइट इन द न्यूज पेपर और टेलीकास्ट जोटा से करूची न्यूज चैनल रे पीपल बिलीव इन इट आम खबर जहाँ परेषण करणतः धर जाए कि खबर कागज रे जहाँ बाहर ता सत्य टेलीविजन चैनल रे जहाँ देखाए ता सत्य बोली गोटे साधारण लोकों धारणा अच्छे तेणु व्हाट एवर देयरफोर रॉन्ग और मेलिशियस पब्लिकेशन एंड राइटिंग आर हार्मफुल फॉर नॉट ओनली द कंसर्न बट ऑल्सो फॉर द सोसाइटी जदि आप किसी भूल तथ्य परेषण करवा यह केवल से व्यक्ति को प्रभावित करना सामग्रिक भाव में यह समाज को मध्य प्रभावित कर तेणु आमको देखा पड़ो कि आम मीडिया लॉ हिसाब से कौ कौ जिनस देखा जो थे जोटा आपको बचे पार भविष्य कौन सी आईनगत असुविधा जमी आम नक कारण व्वेन यू आर कवरिंग ए न्यूज व्वेन यू आर कवरिंग ए स्टोरी व्वेन यू आर कवरिंग एनी आर्टिकल व्हाट एवर इट मे बी एट द टाइम यू शुड नो कि कौ कौ जिनस कले आम आईनगत बाधा आम आसवन दैट इज मीडिया लॉ सो अकॉर्डिंग टू सेक्शन 124A इंडियन पेनल कोड
whoever by words either spoken or written or by sign or by visible representation otherwise bring to attempt or bring into hatred and contempt or excited or attempt to excite disaffection towards the government establishment by the law of India shall be punishable with imprisonment of life to which fine may be added. It is due to actually sedition. Sedition and inflammatory writings ra katha jete bele asuchi. What is inflammatory writing? Inflammatory writing is a form of speech that is used with the intent to stir up emotions, elicit anger, or evoke a physical reaction. Name calling is one form, but the use of the generally wider in scope, in the sense that it is used to attack, oppress, or denigrate groups of people, or focus hate or anger on a public figure. So, amku jagiba ku padibo, ame jete bele lekhuchu. Jete bele, ame yahara prabhav kono bishoy. Jodi yahara prabhav, amar lekhare konosi bhul jogu. यार प्रभाव कौनसी व्यक्ति विशेष ऊपर पड़ला किंबा यार प्रभाव जदि कौनसी आपणकर समाज ऊपर पड़ला ताहेले आईनगत कार्यानुष्ठान मध्य ग्रहण करा जाय पारिबो तो एति जोटी अछि आपणकर सेक्शन 153 ए जोटा अछि सेतरे अछि सेक्शन 153 ए रे promoting enmities between different groups on the ground of different religion, race, place of birth, residence, language, and doing acts usual to maintain of the harmony. Setipai, jetabele konosi jagare donga hue, bau konosi hue, setabele apan mane dekhithibe khabar kagaj re konosi nirdishta dharma ra na diya jai nathai. जो मैंने खबर परेषण करती से निज्कू दूरे रखते तार कारण हैपरी कले यार पुणी समाज पर खराब प्रभाव पड़ार संभावना थाए तेणु से अनेक गुड़ाए सावधानता रखा जाए सावधानता को रोक लोक मैंने कर सेक्शन 292 गोटे अच्छी जो थे आप खराब विषय लेखाही अब्सेन्स जोटा कह एमती बही पंपलेट पेपर ड्रॉइंग पेंटिंग एमतीया कि छापी पारे ना ये आईन रे प्रोविजन अच्छे सेक्शन 294 ए रे अच्छी कीपिंग इन लॉटरी ऑफिस 295 ए रे अच्छी डेलीबरेट एंड मलेशियस एक्ट इंटेंट टू आउटरीच रिलीजियस फीलिंग ऑफ एनी क्लास बाय इंसल्टिंग इट रिलीजन एंड रिलीजन आर रिलीजियस बिलीफ कौन सी धार्मिक भावना को आघात कला भाया खबर आम परेषण करें सेक्शन 419 जोटा कि बहुत इम्पोर्टेंट जो सांबा कारण 499 हूँ डिफामेशन मान है आप कौन जिनस लिखुचार बाय वर्ड्स आईदर स्पोक्स और इंटेंडेड टू बी रीड और बाय साइन और बाय विजिबल रिप्रेजेंटेशन मेक और पब्लिश any implication concern any person intending to harm or knowing to have reason believe that such implication will harm and the reputation of such person is said except for case whenever is expected to defend that person abe jodi kodosi lokaro man samman re hani hela bhaliya kodosi khabar parideshana kariba tahale jodi amar khabar bhul thibo tahale se amar viruddhare karya anushthan ग्रहण करे भी सांबादिक थी तार विरुद्ध कार्यानुषान ग्रहण कर 499 पर 50 जोटा 500 जोटा अच्छे सेक्शन 500 जोटा अच्छे पनिशमेंट फर डिफामेशन भी जड़क आईनगत कार्यानुषान भी विरुद्ध ग्रहण कर सेक्शन 501 जोटा अच्छे से प्रिंटिंग एंड एनग्रेविंग मैटर्स डोंट टू बी डिफामेटेड एपरी कौन सी जिनस छपेबा जो कह रान सम्मान में बाधा पड़ी ये आप 502 499 500
501 and now come to 502. 502 re achi sale of printing or engraved substance content in defamatory matter. Manhani re konosi jinsa jota jautumo se bisare apan mane chapi be tahale aingota karya anushtan ke then IPC 505 jota achi IPC 505 re kobchi with an intent to cause or which is likely to cause any officer, soldier, sailor, airman in the army, navy, air force of India to mutiny or otherwise disregard or fall of the duty such as with intent to cause or which is likely to cause fear or alarm to the public or to any section of the public whereby any person may be induced to commit an offense against the state or against the public safety. Then with intent to incite or which is likely to be inside any class of community or person to commit any offense against any other class or community shall be punished with imprisonment which may be extended for 3 years and with the fine or both according to jail bill par evam arthadanda mathe. Then media law re आउ किसी जिन अच्छी जोटा आपणकर बहिरे भी अच्छी इंडियन क्रिमिनल प्रोसीजर कोड 1973 रे मध्य केतोटी आईन अच्छी सेक्शन 91 सेक्शन 93 सेक्शन 95 ये सब जो सेक्शन गुड़ाक अच्छी आपणकर यही सेक्शन गुड़ी करे आपण ए सेक्शन गुड़िक कार्यानुष्ठान गुड़िक ग्रहण कर देन भारत संविधान रे गोटे जिनस अच्छी जोटा इंग्रेज समय कि नुआ आईन नुहे ये ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 गुड़ाए जिनस एमती अच्छी जोटा केवल जो मैंने सरकारी कार्य अच्छा से मैंने जानते अन्य माने जानिबे द ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जोटा अच्छी एटा इज ए कॉम्प्रिहेंसिव डॉक्यूमेंट रिलेटेड टू ऑफिशियल सीक्रेट एंड डिफाइन नंबर ऑफ ऑफेंस द एक्ट इज एम टू एट मेंटेन द सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट अगेंस्ट लीकेज ऑफ सीक्रेट इंफॉर्मेशन सबोटेज एंड द लाइक हाउएवर मेनी ऑफ द एक्ट प्रोहिबिटेड बाय द लॉ मे बी कमिटेड बाय न्यूज़पेपर एंड जर्नलिस्ट एज प्राइवेट इंडिविजुअल्स व्हाइल परफॉर्मिंग देयर ड्यूटी द ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जहाँ को ब्रॉडली दुई भाग में विभक्त कर दुई भाग में विभक्त जो वन इज रिलेटिंग फॉर स्पाइंग फॉर द एनिमी सेक्शन 3 और 4 दि पनिशेबल पनिशमेंट ऑफ स्पाइंग ऑफ रिलेशंस टू द कंट्री डिफेंस इज अप टू 14 इयर्स एंड सेकेंड वन इज रिलेटेड टू अनऑथराइज कम्युनिकेशन ऑफ एनी अदर सीक्रेट ऑफिशियल कोड और पासवर्ड और एनी स्केच प्लान मॉडल आर्टिकल नोट डॉक्यूमेंट ये जहाँ भी अच्छी ये सब जिनस यहाँ गुड़ाक आपण मैंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट हिसाब से सब जिनस सब बेले जाणी आपको भितर पहुँची पारे ना कारण ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट बारण कर सबू मध्य 2005 गोटे नुआ आईन जो आईनटा एक जुगांतकारी आईन मीडिया लॉ एवं जो आईन बल आज आम कौन तथ्य खूब सहजरे पाई यही नियमटा आसबार आगु प्रियर टू दिस एक्ट ये सुविधाटा भारत में ना 2005 रे भारत में पाली था आरटीआई आरटीआई कौन राइट टू इनफॉरमेशन एक्ट 2005 राइट टू इनफॉरमेशन एक्ट पार्लियामेंट्री करा प्रस्तावित है टू प्रोवाइड फॉर सेटलिंग द प्रोवाइड फॉर सेटिंग आउट द प्रैक्टिकल रीजन ऑफ राइट टू इनफॉरमेशन फॉर आवर सिटीजन
एंड एटा रिप्लेस कला कहा को फ्रीडम ऑफ इनफॉरमेशन एक्ट 2002 कारण 2002 रे भी एटा आसला राइट टू इनफॉरमेशन एक्ट के कौन सुविधा हैला राइट टू इनफॉरमेशन एक्ट सुविधा एटा हैला कि जेते सरकारी ऑफिस अछन अछि अपन ब्लॉक को जान तहसील को जान जिला कार्यालय को जान सेठी जणे आरटीआई ऑफिसर अछि बर्तमान आरटीआई ऑफिसर माने से स्वतंत्र भावरे से काम करती नहीं जन को दायित्व दिया है कौन दायित्व दिया है एनी इनफॉरमेशन रो गोटे प्रोसेस अच्छी गोटे फॉर्मेट अच्छी हार्ड कॉपी रे भी अच्छी ऑनलाइन भी अच्छी से कौन सुविधा अच्छी से सुविधा अच्छी आपण कौन सी ऑफिस रु जदि कौन सी तथ्य चाहि परिबे जोटा देशर सुरक्षा पई जोटा तथ्य सुधा दिया जाए नहीं तहार व्यक्तिगत आय से सब तथ्य दि जाए कि जोटा सामाजिक किसी कम चली ब्लग से विषय में किसी तथ्य संग्रह करने चाहते आपन से विषय में तथ्य मागिपर गोटे रास्ता कम हो रास्ता कम के टाँह खर्च होता ये रास्ता कम किए करता ये रास्ता कम के दिन में संपूर्ण होता ये रास्ता कम कौन कौन गुणवत्ता व्हाट आर द क्वालिटी मेजर्स टेकन इन दिस वर्क ऑफ दिस रोड यू कैन गेट ऑल दिस थिंग्स इन राइट ऑफ इनफॉरमेशन फ्रॉम एनी ऑफिस आपजे पाइपर एवं पीआईओ जो मैंने अच्छा पीआईओ मैंने पब्लिक इनफर्मेशन अफिसर प्रत्येक खबर कागज अफिस जड़े जो पब्लिक इनफर्मेशन अफिसर अच्छा जो मैंने आपण को देवे यार जो नियमटा कहूँ इफ द रिक्वेस्ट हेज बीन मेड बाय द पीआईओ द रिप्लाय इज टू बी गिवन विदिन 30 डेज 30 दिन भेतर से मैंने रिप्लाय देते इफ इट इज मेड टू द ए आई पीओ केत जगह असिस्टेंट पब्लिक इनफर्मेशन अफिसर अच्छा से 35 दिन मध्य देपर यही नियमटा अच्छी ये जो राइट ऑफ इनफॉरमेशन एक्ट यहाँ मीडिया लॉ गोटे बहुत बड़ रोल प्ले करापर आपर आउ गोटे जिनस अच्छी मीडिया लॉ से प्रेस एंड बुक रजिस्ट्रेशन एक्ट 1867 ये इंग्रेज समय गोटे आई प्रेस एंड बुक रजिस्ट्रेशन एक्ट 1867 यही न्यूज पेपर इज बिंग पब्लीश इन कंट्रावेन्सी अफ द प्रोजन अफ दिस एक्ट और रूल मेड आउट कौन सी खबर कागज बाहर जहाँ आर एंड आई रजिस्ट्रेशन रजिस्ट्रेशन होगापर खबर कागज बाहर और खबर कागज आर एंड आई नंबर टाइम रही द न्यूज पेपर बियर्स द टाइटल व्हिच इज द सेम अच्छा गोटे जिस जानी था आपने सांबादिक जो ना इट इज वेरी इंपोर्टेंट गोटे खबर कागज जो भाषा बाहर से आउ गोटे अन्य लोक से ही ना आउ गोटे खबर कागज बाहर करमती आम ना दौ गोटे दुकान ना जो दौ जो गोटे दुकान ना दे कोणार्क स्वीट्स आउ जे कोणार्क स्वीट्स बोली दुकान खोली पार कि मना ना कि खबर कागज जो ना गोटे खबर कागज रजिस्ट्रेशन नियमित भाव में बाहर जिते बड़े खबर कागज गुड़िक रजिस्ट्रेशन कराए प्रेस एंड बुक रजिस्ट्रेशन एक्ट 1867 से गोटे ना मागंती से चार पांचटा ना मागंती कारण एमती बहुत हुए कि जो ना गुड़ाक दि जाए से ना खबर कागज गुड़ा आगु थाए तो आगु जब थी से ना जब खबर कागज आगु थी से ना आज जन को मिले एवं कौन कर बहुत दिन पर गुड़ाए खबर कागज जोटा बाहर ना रजिस्ट्रेशन कर दिखाई कि बाहर प्रेस एंड बुक रजिस्ट्रेशन एक्ट 1867 ना गुड़ाक रजिस्ट्रेशन से कितना बाहर करना एवं किसी ना को पुणी काटिकी ओपन कराई मैंने ये ना बाहर नहीं खबर कागज आप ना खबर कागज को बाहर करा गोटे कराई देन कॉपीराइट एक्ट 1957 गोटे कॉपीराइट मीडिया लॉ कॉपीराइट एक्ट कौन द पर्पस ऑफ दिस एक्ट कॉपीराइट इज exclusive right subject to the provision of this act to do or authorize the doing of any of the following acts in respect of the work or any substantial part therefore namely the work of literature drama music or art and literature it must be protected from illegal copying or reproducing it copyright act hala konasi bhi jinsa ko ame saman bhavare बाहर करी टू रिप्रोड्यूस द वर्क मटेरियल फॉर्म टू पब्लिश द वर्क टू मेक एनी एडप्शन ऑफ ए वर्क
to reproduce our public translations of the work, to include the work in any cinematography film, to make copy of the film, including photograph of any image forming part of their purpose. So, this is our copyright act. Reality, media law. The media law last chapter is broadcasting act. Broadcasting act is a good thing. Previously, the broadcast media was under completely monopoly of government organization, government of India. Private organizations were involved only in commercial advertised sponsorship of program. However, after the Supreme Court emphasized that every citizen has a right to telecast and broadcast the viewers, listeners of any important event through electronic media television, apan janithibe aguru data media thila kon All India Radio and Doordarshan. Bahut pare private channel guda ko bharat re broadcast bill guda ko pass hala pare se sabu jinso guda pass ebong ye jo broadcasting law करिबा पाई वर्तमान प्रसार भारती एक्ट छ प्रसार भारती एक्ट कण छ प्रसार भारती एक्ट ला द पार्लियामेंट इन द ईयर 1990 1990 रे पार्लियामेंट रे प्रसार भारती ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया एक्ट पारित हला ये जो एक्ट पारित हला एथरे द एक्ट प्रोवाइड द एस्टेब्लिशमेंट ऑफ ब्रॉडकास्टिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया द यूनिक फीचर ऑफ दिस एक्ट वाज दैट इट एनलार्ज्ड द डेफिनेशन ऑफ ब्रॉडकास्टिंग ब्रॉडकास्टिंग को डिफाइन करागला एक्ट कौन करागला ब्रॉडकास्टिंग कौन हम टू एनश्योर द ऑब्जेक्टिव प्रेजेंटेशन ऑफ न्यूज इज फेयर एंड अनबायस्ड टू प्रमोट एडवांसमेंट ऑफ एजुकेशन एंड कल्चर टू रेज हाई स्टैंडर्ड ऑफ डिसेंसी एंड डेकोरम इन ऑल प्रोग्राम टू प्रोवाइड प्रोग्राम फॉर यंग विच बाय वेराइटी एंड कंटेंट विल इनकॉर्पोरेट द प्रिंसिपल्स ऑफ good citizenship, to promote communal harmony, religious tolerance, international understanding, to treat controversial public issues in an impartial and dispassionate manner, to respect human rights and dignity. ये सब जिन सब उड़ा का पालन करा वाला. The board, यात्री पे उड़े board अच्छी प्रसार भारती board, जो प्रसार भारती board रे थान थी, जड़े chairman, जड़े एग्जीक्यूटिव मेंबर, जड़े मेंबर फाइनेंस, मेंबर पर्सनल, सिक्स पार्ट टाइम मेंबर में धीरे धीरे स्थान थी डायरेक्टर जनरल आकाशवाणी और डायरेक्टर जनरल दूरदर्शन से मतलब प्रसार भारती देन वन रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द यूनियन मिनिस्टर ऑफ इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग टू रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द एम्प्लॉई ऑफ द कॉर्पोरेशन ऑफ विच वन शैल बी इलेक्टेड बाय द इंजीनियरिंग स्टाफ अमंग देमसेल्फ एंड वन शैल बी इलेक्टेड फ्रॉम द एम्प्लॉई फ्रॉम अदर स्टाफ यहाँ जोटा आपर अच्छी यहाँ हूँ ये जो कॉर्पोरेशन है कॉर्पोरेशन ये लागू तापर आपर आसला केबुल टेलीजन नेटवर्क रेगुलेशन एक्ट 1995 दिस इज अल्सो इन मीडिया लॉ केबुल रेगुलेशन एक्ट केबुल टेलीजन नेटवर्क रेगुलेशन एक्ट 1995 बेसिकली रेगुलेट्स द ऑपरेशन ऑफ केबुल टेलीजन इन द टेरिटोरी ऑफ इंडिया and regulate the subscription rate and the total number of total subscription receiving program transmitted in the basic tier. In pursuance of this cable television network regulation amendment bill 2002, the central government may make it obligatory for every cable operator to transmit or retransmit program of any pay channel through an addressable system as and when the central government so notified. देन आउ गोटे जिनस आसला डायरेक्ट टू होम ब्रॉडकास्टिंग जोटा को मैंने कहूँ डीटीएच डायरेक्ट टू होम डीटीएच ब्रॉडकास्टिंग सर्विस डीटीएच ब्रॉडकास्टिंग सर्विस रे कौन है एटा मैंने मागणा चैनल जो पेड चैनल आपड़ टाटा स्काय एयरटेल ये सब जिनस गुड़ी आप देखुए दुई प्रकार चैनल था गोटे प्रकार चैनल है जोटा जो आपको किसी निर्दिष्ट पैसा देवा पड़े आउ गोटे प्रकार चैनल है जोटा मगणारे था जो थे आपको कौन सी निर्दिष्ट पैसा देवा पड़े ना जमी आपड़ी ओडिशे देखुंत ओडिशे जो टेलीविजन चैनल मान अच्छे ओ टी कनक टेलीविजन ये सब मगणा चैनल कितु आपड़ी टी एटीन टी एटीन गोटे कि पैसा अच्छे जोटा गोटे
देले जी आपण से पैसा देले जी से चैनल को टाटा स्काय रे देखि परबे न देखि परबे तरंग तरंग रे जेंति आपण कर मनोरंजन चैनल से तरे गुटे पेक अछि ओटीवी गुटे पेक कर दी छि तार विभिन्न चैनल तई जो चैनल माने अछि एमन कर भीतर दुई प्रकार चैनल अछि त केबल एंड टेलीविजन रेगुलेशन एक्ट 1995 परे ये सब जिनस हे छि कि रजिस्ट्रेशन केबल ऑपरेटर हो सैटेलाइट चैनल जते अछि समान कर रजिस्ट्रेशन हो एवं से माने गुटे सरकारी नियम कानून भितर से चलिए जो सरकारी नियम कानून भितर से चलिए से विषय विशद आपणकर बही रे सेक्शन आपण जदि मीडिया लॉ बुक को जिबे से डिटेल सेक्शन 1, 2, 4, 5, 6 सब डिटेल बही रे अछि यू कैन रीड दैट बिकॉज़ इन द वेरी शॉर्ट टाइम इट इज नॉट पॉसिबल टू गो थ्रू सेक्शन टू सेक्शन सेक्शन टू सेक्शन एबल कहबा संभव नहीं देन कम टू मीडिया लॉस रे आउ गुटे जिनसा आसुछि फिल्म फिल्म रे कौन अच्छी सिनेमाटोग्राफी एक्ट अच्छी 1952 सिनेमाटोग्राफी एक्ट रे कौन कहूँ दिस एक्ट हैज बीन पास्ड टू मेक प्रोविजन फॉर ए सर्टिफिकेशन ऑफ सिनेमाटोग्राफी ऑफ फिल्म्स फॉर एग्जीबिशन बाय मीन्स ऑफ सिनेमाटोग्राफी अंडर दिस एक्ट ए बोर्ड ऑफ फिल्म सेंसर्स नाउ रिनेम्ड एज सेंट्रल बोर्ड ऑफ फिल्म सर्टिफिकेशन विथ एडवाइजरी पैनल एट रीजनल सेंटर्स is empowered to examine every film and sanction its whether it is unrestricted exhibition or for exhibition restricted for adult apan jodi cinema dekhutube pratyek cinema jete bele arambha hue apan dekhutube prathome kon asu cinema first ase prathome gote certificate ase to certificate re apan side re lekhai thai you mane any age group thago dekhi jodi setre a lekha hala ये लिखा है से केवल 18 वर्ष रु जो मैंने उपरी मैंने कारण जो सिनेमाटोग्राफी एक्ट रे जो सेंट्रल बोर्ड ऑफ फिल्म सर्टिफिकेशन जो गोटे बोर्ड तैयारी कर बोर्ड प्रत्येक सिनेमा को प्रथम निजे देख एवं निजे देखला से जदि कौन दृश्य थी जहाँ अश्लील थोड़ा लगे कि यहाँ सिनेमार देखा उचित नुहे से काटा पाई एवं काटला पुणी से देखे एवं देखिला परे जदि भी से किसी सेमती जिनस रहा जदि केवल वयस्क मानी ए लिखिकी से छाड़ दे पारती कौन हम कौन सी 18 वर्ष तल लोक सिनेमा हल को देखापी जापारे ना यहाँ नियम तापर कॉपीराइट एक्ट 1957 भी अच्छी जो बुक्स रिलेटेड कि फिल्म रिलेटेड जो अच्छी फिल्म रिलेटेड एवरी फिल्म जोटा सिनेमा हल देखा से फिल्म से सिनेमा सेंट्रल बोर्ड ऑफ फिल्म सर्टिफिकेशन रु सर्टिफिकेट पाई कथा जदि से सिनेमा बोर्ड रु सर्टिफिकेट पाई ना तेल से सिनेमा भारत सिनेमा घर मान देख पार ना यहाँ नियम सिनेमाटोग्राफी एक्ट 1952 ओके देन आ कि छोट छोट नियम मान भी अच्छी डिजिटल डिजिटल जिनस मान जो आप बहरे अच्छी जो रेगुलेटरी ऑफ अथॉरिटीज एक्ट अच्छी तेरे लास्ट जोटा अच्छी लॉ मीडिया लॉ लास्ट पार्ट जोटा लास्ट पार्ट है जो मैंने इत्ते बड़े पर्यंत आम ऑर्गेनाइजेशन मान पाठ पढ़ुला एवं आम जो जो विषय कथ लगे चाहिए जो आईन विषय कथ लगे चाहिए यहाँ सांबादिक यहाँ हूँ वर्किंग जर्नालीस्ट एक्ट 1955 कर्मजीवी सांबादिक आईन 1955 ए सरकार जो आईन आने द वर्किंग जर्नालीस्ट एंड अदर न्यूज पेपर एम्प्लॉज कंडीशन ऑफ सर्विस एंड डिस्क्लोजर प्रोविजन 1955 ए वेलफेयर मेजर मीन टू रेगुलेट कंडीशन फॉर द एम्प्लॉई ऑफ ऑल मीडिया ऑर्गेनाइजेशन दिस इज स्पेशल प्रोविजन इन रेस्पेक्ट ऑफ सर्टन केसेस ऑफ रिट्रेंचमेंट पेमेंट एंड ऑफ ग्रेच्युटी आवर्स ऑफ वर्क लीव फिक्सेशन ऑफ रिविजन ऑफ वेजेस एनफोर्समेंट ऑफ द रेकमेंडेशन ऑफ वेज फिक्सेशन मशीनरी मझेरे मझेरे गोटे विभिन्न कमिशन नियुक्ति करा जाए कि केते दरमा हवा कथा जमी बचावत कमिशन देता कि सांबादिक मानकर केते दरमा हवा कथा ये विषय विशद भाव वर्किंग जर्नलिस्ट एक्ट 1955 रे आपणकर अच्छे यहाँ हूँ जो मैंने
क्षेत्रे काम करुछंती सुरक्षा पई या आईनटा रही मीडिया ल लास्ट चैप्टर रेटा आप अच्छी बुक जोड़ा लास्ट चैप्टर है जोटा केते घंटा से कम करें केते घंटा से कौन सुविधा दिजो छुट्टी सुविधा कौन दिजो ये सब विशद भाव में आप शेष मीडिया ल शेष चैप्टर आपर आपणकर गोटे भल जिनस अच्छी जोटा कि आपणकर सेक्शन 13C अच्छी 13C अच्छी वेज बोर्ड फॉर रिवाइज रेट ऑफ वेजेस इन रेस्पेक्ट टू नॉन जर्नलिस्ट न्यूज पेपर एम्प्लॉइज बहुत लोग भावते कि खबर कागज रे खाली सांबादिक माने काम कर खबर कागज रे प्रिंट मीडिया रे इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया रे आहुरी अनेक लोग काम करते जो मैंने सीधा सड़क सांबादिक नुहन तेणु जो मैंने नॉन जर्नलिस्ट न्यूज पेपर एम्प्लॉइज 13C रे अच्छी किसी आई जो थे से वेज बोर्ड रु से सुरक्षा मिल पार तो भारत संविधान ठार आरंभ करी आम आरंभ कला मीडिया लॉ एवं भारत संविधान ठार आरंभ करी सांबादिक मानक पर्यंत कौन आईन गुड़िक रही विषय आपणकर वर्तमान विशद भाव में आलोचना है आपणकर DGMC ब्लॉक 1 रे ये सब जिनस अच्छी आम गत श्रेणी में दुईटा विषय पढ़ी कम्युनिकेशन वर्तमान मीडिया एथिक्स और मीडिया लॉ विषय यही श्रेणी में आम आलोचना कला वर्तमान मो माइक ओपन करबा पई कहूँची 2 मिनिट मु टिके समय नौची पानी पीबा पई एवं या परे आपण माने जहां प्रश्न पचारि परंती मु गोटे मिनिट परे पुनी आपणकर सामना रे उपस्थित हेबी धन्यवाद थैंक यू सर आपण 1 मिनिट सर आई नीड 1 मिनिट टू टेक अ ग्लास ऑफ वाटर ऑन यस सर ओके You talk to the student, I am just coming back within 60 seconds. Okay. Sir has elaborately explained about media law and ethics. Ethical part is in each and every law. So the learners might have gone through it in the study material and again in this class also they have gone through it. And I would like to ask the learners to ask questions. If they are coming verbally, it is good. If they are not coming verbally, mukhyaba no pacharanti, tahale semane likhi paribe bi. Semane se chat box jo achi, tahale likhi paribe tanga question. Au gote link provide kara jaichi. जो लिंक टा कि सुमिता मैडम दे चुकी अपना अपना फीडबैक भी तादर दे पड़ी है इज रिगार्डिंग फीडबैक ऑफ द क्लास गोटे घंटार क्लास है निश्चित भाव अनेक क्वेश्चन माइंड को आसुव जो क्वेश्चन माइंड को आसा सार पचार गोटे पिला मन को अनुरोध थिला कि प्रश्न पचार पूर्व आपण मैंने किसी प्राक्टिकल प्रश्न पचारत किसी पचार पचार किसी फायदा नहीं कि 501 ए सेक्शन मीडिया ल कौन कौन से टाइप रश्नर कौन से अर्थ नहीं बही रही यू कैन सी मुझे सागे सांगे तार उत्तर दे पारे 501 ए सेक्शन ए प्रोविजन कौन डिफामेशन एक्ट कि 502 रीटा कौन डोंट आस्क क्वेश्चन लाइक से टाइप रश्न पचार यू आस्क सम प्राक्टिकल क्वेश्चन अन् मीडिया ल एड एथ दैट इज माइ रिक्वेस्ट ओके हेलो हाँ सर हाँ हेलो So there is a question about someone is asking right to equality. Right to equality कौन से पचार चलते? What is right to equality? Describe what is right to equality. That I have already said अपना मुख कोई चीज़ आपको ना सर मुख कोई मुख कोई दो चीज़ आपनों का जो right to equality जहाँ भी अच्छी
आपणकर राइट टू इक्वालिटी आपणकर आर्टिकल 14 फंडामेंटल राइट्स रे इट इज ए पार्ट ऑफ समानता रो अधिकार राइट टू इक्वालिटी माने कण समानता रो अधिकार कारण भारत रे जहां नियम तयारी होची ता सब लोकक पई समान हेबा कथा गोटे गरीब लोकर पई जहां नियम गोटे धनी लोकर पई राइट टू इक्वालिटी इज वन ऑफ द सिक्स फंडामेंटल राइट इन द कॉन्स्टिट्यूशन इट इंक्लूड इक्वालिटी बिफोर लॉ आईन रो आगरे समस्ते समान सेटा जेकोसी जाति धर्म बर्ण महिला हो कि पुरुष हो जेकोसी से आईन आगे समस्त सामान ये राइट टू इक्वालिटी ओके दिस यू कैन गो थ्रू राइट टू इक्वालिटी जो आर्टिकल अच्छी यू कैन मैं 14 रु 18 फंडामेंटल राइट डिटेल्स पाइजे किसी प्रॉब्लम आप बुक भी बहुत डिटेल मुझे गोटे मिनिट आप बही भी ଏଇଟା ଅଛି ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ପାଖରେ DGMC ବୁକ୍ ୱାନ୍ ଅଛି ଆପଣ ବୁକ୍ ୱାନ୍ର ପେଜ୍ ଦେଖନ୍ତୁ ବୁକ୍ ୱାନ୍ର ପେଜ୍ରେ ଅଛି ରାଇଟ୍ ଟୁ ଇକ୍ୱାଲିଟି ଯେଉଁଟା ଫାର୍ଷ୍ଟରେ ଅଛି ଓକେ ରାଇଟ୍ ଟୁ ଇକ୍ୱାଲିଟି ଆପଣଙ୍କର ପେଜ୍ 7ରେ ଅଛି କ୍ଲିଅର କଟ୍ 14(1)ରେ ଅଛି ଓକେ ରାଇଟ୍ ଟୁ ଇକ୍ୱାଲିଟି ଦିସ୍ ଆର୍ଟିକଲ୍ ପ୍ରୋଭାଇଡ୍ ବିଫୋର୍ ଲ ପ୍ରୋହିବିଟ୍ ଡିସ୍କ୍ରିମିନେସନ୍ ଇନ୍ ଜେନେରାଲ୍ ମାନେ ଧର୍ମ ଜାତି ଏସବୁ ବିଷୟରେ ଆପଣ କାହାକୁ କେଉଁ ଜାଗାରେ ସେ ଜନ୍ମ ହେଇଛି ୟାକୁ ମାନେ ଅସମାନତା କରିପାରିବେ ନାହିଁ ଏଇଟା ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ୍ ଏଇଠି କାହିଁକି କୁହାଗଲା ସେ କଥାଟା ଜର୍ନାଲିଜମରେ କାହିଁକି କୁହାଗଲା କାରଣ ଜର୍ନାଲିଜମରେ ସେ କଥାଟା ଏଥିପାଇଁ କୁହାଗଲା କି ଆପଣମାନେ ବି ଯେତେବେଳେ ସାମ୍ବାଦିକତା କରିବେ ଏ ମିଡ଼ିଆ ଲରେ କାହିଁକି ରାଇଟ୍ ଟୁ ଇକ୍ୱାଲିଟି କଥାଟା କୁହାଯାଉଛି ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ବି କୌଣସି ଖବର ପରିବେଷଣ କରିବା ସମୟରେ କୌଣସି ଜାତି କେଉଁଠି ସେ ଜନ୍ମ ହେଇଛି କେଉଁ ସହରର ଲୋକ ସେ କେଉଁ ସ୍ଥାନର ଲୋକ ଏସବୁ ବିଷୟରେ କୌଣସି ବାଛ ବିଚାର କରିବେ ନାହିଁ ବୋଲି ଏ କଥାଟା ଏଠି ପଢ଼ାହଉଛି ଦିସ୍ ଇଜ୍ ରାଇଟ୍ ଟୁ ଇକ୍ୱାଲିଟି ଇଜ୍ ଫର୍ ଅଲ୍ ସିଟିଜନ୍ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ନଟ୍ ନଟ୍ ଫର୍ ଜର୍ନାଲିଜମ୍ ଏଇଟା ସାମ୍ବାଦିକତାର ଗୋଟେ ଅଂଶ ନୁହେଁ ରାଇଟ୍ ଟୁ ଇକ୍ୱାଲିଟି ଏଇଟା ଭାରତର ସମ୍ବିଧାନର ଅଂଶ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ୍ର ଅଂଶ ଏଇଟା ओके केही जने पचर छथी सर रेकॉर्डिंग रो कोठी लिंक मिलिबो केबे हमकु मिलिबो गोटे कथा कहि दो छी ओसु तरफ रु जे आमे प्रत्येक सेशन ने आमे 5टा लेखा सब्जेक्ट रो क्लास करू छु मॉर्निंग रे आ आफ्टरनून ने आ रेकॉर्डिंग गुडा हम पाखरे रहु छी एवं आकु आमे अपलोड करिबो कला परे पिले मान समस्त को आमे लिंक प्रोवाइड कर दो आ समस्त निज निज सब्जेक्ट रो सेठी ସେମାନେ କ୍ଲାସ୍ ଯୋଉଟା ଆମର ହେଇଛି ସେଟା ପୁଣି ଥରେ ପୁନର୍ବାର ସେମାନେ ଦେଖିପାରିବେ ତ ନଟ୍ ଟୁ ବି ୱରିଡ୍ ଆମେ ଜାଣିନୁ କେତେ ସମୟରେ ଆମେ କରିପାରିବୁ କାହିଁକି ନା ବି ଅଲ୍ ଆର୍ ସେଗ୍ରିଗେଟେଡ୍ ମୁଁ ଘରେ ବସିଛି ସେ ସୁମିତା ମ୍ୟାଡ଼ାମ୍ ବି ବର୍ତ୍ତମାନ ଘରେ ଅଛନ୍ତି ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଟାଇମ୍ରେ ଅଫିସ୍ ଆସୁଛନ୍ତି ଆଉ ଯେହେତୁ ଏଇ ଅଫିସ୍ରେ କମ୍ ଲୋକକୁ ଅଲାଉ କରାହେଇଛି ଯିବା ପାଇଁ ତ କାମ ଧିମା ଚାଲୁଛି କିନ୍ତୁ କ୍ଲାସ୍ ଜୋରେ ଚାଲିଛି ଆମେ ସେଥିପାଇଁ ଲାଗିଛୁ ତ ୱି ୱିଲ୍ ଡୁ ଇଟ୍ ଡୋଣ୍ଟ ୱରି ଆମେ କରୁଛୁ ନିଶ୍ଚିତ ତମ ଏକ୍ସାମ୍ ପୂର୍ବରୁ ହିଁ ତମକୁ ଟାଇମ୍ ମିଳିବ ସବୁଯାକ ଶୁଣିବା ପାଇଁ ଏଇ ଜଣେ ସାର୍ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ପଚାରୁଛନ୍ତି ୟେସ୍ ସାର୍ କିଛି କହୁଥିଲେ ମୁଁ କହିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଥିଲି ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଯେଉଁମାନେ ଅଛନ୍ତି ଆଜି କି ଆଜ୍ ୱି ଆର୍ ଫ୍ରମ୍ ଦ ମିଡ଼ିଆ ହାଉସେସ୍ ଇଫ୍ ୟୁ ୱିଲ୍ ଆସ୍କ ସମ୍ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ୍ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଦେନ୍ ଇଟ୍ ୱିଲ୍ ବି ବେନିଫିସିଆରୀ rather than if you yes, ask sir. academic questions academic questions the answer of academic questions are very much in the book itself apan mate pacharibe fundamental right 39 kon eta bahi re achi apan padhi dei paribe kichi asubidha nai ki apan pacharibe defamation act 501 section d kon hala eta bhi bahi re achi you can write kintu if you ask something practical jeuta ame day to day life re face karuchu kam kala bale if you ask something like that then I can share my experience with you and that will be more when educated to you eta apanku beshi ta mane shiksha pradan kari so there is another question someone is writing sir can a government employee pursue journalism simultaneously ekas sangare journalism au government employee hi paribo ki no nai karan apankar ସରକାରୀ ଚାକିରିରେ ବୋଧେ ମୋର ଜାଣିବାରେ ସେମିତି ଆଉ ଗୋଟେ କାମ କରିବା ପାଇଁ ବୋଧେ ଦିଆ ହେଇନି ପରମିଶନ କାରଣ ସରକାର ତାଙ୍କର ଦେ ଆର୍ କୋଡ଼ ଅଫ୍ କଣ୍ଡକ୍ଟ ଯେଉଁଟା ଅଛି ସରକାରଙ୍କର ସେଥିରେ ବୋଧେ ସେ ଜିନିଷଟା ନାହିଁ
whatever my knowledge is there, you cannot do it officially. सर डायरेक्ट जर्नलिस्ट करि परिबे नै पिला माने इतु जने स्तंभकार नै जने लेखक हेइ परिबे जने स्तंभकार नै परिबे दैट टुड गिव यू द माइलेज टू लाइक समथिंग जोटा कि सरकार को विपक्ष लेखले भी किछि त आपन को दण्ड जानि नहंती आपन बुते जानि नहंती गोटे मिनिट जस्ट ए मिनिट सर प्रसार भारती रो गोटे मिनिट जस्ट ए मिनिट सर प्रसार भारती रो जे हेड अछंती एबे नाटा टे भूली जाऊँ प्रसार भारती जो हेड अच्छा प्रसार भारती हेड जी अच्छा सी हूँ वर्तमान ओडिशा भारत जन प्रमुख स्तंभकार ओडिया खबर कागज मैंने लेखा पढ़ुवे से प्रसार भारती हेड तो लेखापाई किसी प्रोब्लेम ना कि असुविधा ना आप बहुत लोक अच्छा जो मैंने देखुवे जो मैंने आई एस अफिसर मैंने अच्छा जो मैंने सरकारी चाकरी से दे कैन राइट कलम कलम लिखा असुविधा कलमिनिस्ट दे कैन भी कारण कलमिनिस्ट इज नॉट ए जर्नलिस्ट जो मैंने कलम लिखुचल पेज सांबादिक नुहत डायरेक्ट से खबर कागज रोसी पेड सांबादिक कि किसी सांबादिक प्रोब्लेम ना दे कैन राइट नो प्रोब्लेम कौन व्यक्ति निजे भक्तभोग हो समस्या समाधान जदि किसी लिखिक दौरान बहुत बढ़िया जिनस सेइथिरे ही निजको उत्सर्गीकृत कले दिन कु दिन आपण को लेखा रो माइलेज बढी जहा कि मु बाबूजी सुरज डायरेक्ट जर्नलिस्ट पर सुरज प्रकाश मु नाटा मने पडलो थला डॉक्टर ए सुरज प्रकाश जे कि होचंती चेयरमैन प्रसार भारती रो से निजे रेगुलर आर्टिकल सब कंट्रीब्यूट करत खबर कागज में आपण देखि ओडिया खबर कागज रे भी ओडिया हे कि ताका लेखा गुडा को बाहर सुरज प्रकाश सुन कर हेलो हेलो नमस्कार सर सनातन साहू हां नमस्कार सर मीडिया सर सनातन साहू को जी सनातन साहू सोनपुर को जी सर सोनपुर रो सर सोनपुर रो सनातन साहू कोन कर छ तो हां सर सर मीडिया को सर मीडिया सर सुनि पड़ छन सर मु सुनी परजे मोते सुनी परजे सर ऑफिस रे होची सर नहीं नहीं मोर वॉइस आउची कि नहीं सर आसु जी सर आ तब कोन करू छ एबे ऑफिस रे होची सर नहीं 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 कोन प्रोफेशन पचारू छ दैट्स आई एम प्रोफेशन रेलवे रे होची सर रेलवे ऑफिस रे होची यू आर वर्किंग पर्सन यस सर ओके ओके गो अहेड विथ योर क्वेश्चन नो प्रॉब्लम सर नेशनल इमरजेंसी टाइम रे जेते बेले इंदिरा गांधी लगे से समय रे मीडिया रो स्वर को चापी देवा रो एडा करा हितला तो कोन कोन स्वर को केमती चापी दी थिले सर सेमती कोन प्रोविजन अछि हम गणतंत्र रे ना निजे निजरो जेते बेले नेशनल इमरजेंसी लागू हुए ओके सर सर हमरो जो अमर जोटा अछि अपन निजे बे पढले मीडिया ल रे हमें कहार ऊपर बेसी डिपेंड आमे वर्तमान आमे निजे मीडिया लरे पढ़ुचु कि आमे सबुठारु बेसी डिपेंड हला फंडामेंटल राइट्स मनकर उपरे यस सर फंडामेंटल राइट्स रे कोन अछि राइट टू फ्रीडम अछि राइट टू लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी अछि राइट टू स्पीच अछि सब फंडामेंटल राइट भारत रो संविधान रे जेडा सांबादिक पई नहे कहले किनो सांबादिक भी तार व्यवहार करूची कि करूने से फंडामेंटल राइट्स गुडा कर करूची सर करूची जेते बेले नेशनल इमरजेंसी ता कोन 352 352 नेशनल इमरजेंसी जोटा लागू होची नेशनल इमरजेंसी भारत रे आजि पर्यंत करे लागू होची 76 77 आउ केबे लागू होई ओके यू मस्ट से टाइम रे कोन हुए सम ऑफ द फंडामेंटल राइट कितरा फंडामेंटल राइट कोन हो जाए तते बेले सस्पेंड बुझी पाले
ଯେତେବେଳେ କିଛି ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ ସସପେଣ୍ଡ ହେଇଯିବ ସେଇଟା ନାଗରିକକୁ ବି ପ୍ରଭାବ ପକେଇବ ଏବଂ ବିଙ୍ଗ ଏ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଷ୍ଟ ତାକୁ ବି ପ୍ରଭାବ ପକେଇବ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କୁ ପକେଇବ ଓକେ ବୁଝିପାରିଲେ କି ବୁଝିପାରିଲେନି ହଁ ସାର୍ ଆପଣଙ୍କର ଆମେ ଯେଉଁଟା ଏବେ ପଢ଼ିଲା ଆଜି ଫାର୍ଷ୍ଟଟା କ'ଣ ପଢ଼ିଲା ମେଡ଼ିଆ ଲରେ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ କାହିଁକି ପଢ଼ା ହେଲା ଏଟା ତ ପଲିଟିକାଲ ସାଇନ୍ସ କ୍ଲାସ ନୁହେଁ ଏଟା ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଜମ କ୍ଲାସ କାରଣ ଆମେ ଏଜ ଏ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଷ୍ଟ ୱି ଆର୍ ଟେକିଂ ଦ ଆଡ଼ଭାଣ୍ଟେଜ ଅଫ୍ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ ଆମେ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟର ଆଡ଼ଭାଣ୍ଟେଜ ଦେଉଛୁ ଯେଉଁଟା କ'ଣ ରାଇଟ ଟୁ ଫ୍ରିଡମ୍ ଅଫ୍ ସ୍ପିଚ୍ ରାଇଟ ଟୁ ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ରାଇଟ ଟୁ ଫ୍ରିଡମ୍ ଏସବୁ ଯେଉଁଟା ଅଛି ଆମେ ତ କ'ଣ ହୁଏ ଯେତେବେଳେ ନ୍ୟାସନାଲ ଏମର୍ଜେନ୍ସି ଲାଗୁ ହୁଏ ମେନି ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ୍ସ ଅଫ୍ ଇଣ୍ଡିଆନ୍ ସିଟିଜେନ୍ କ୍ୟାନ୍ ବି ସସ୍ପେଣ୍ଡ ଓକେ ଏକ୍ସେପ୍ଟ ଅଲଟିମେଟଲି ଆର୍ଟିକଲ ଅଲଟିମେଟଲି ଟ୍ୱେଣ୍ଟି କ'ଣ ହେବ କୋଉ କୋଉଟା ଏକ୍ଜାକ୍ଟଲି ହେବ ୟୁ କ୍ୟାନ୍ ସି ଇନ୍ ଦ ଇଣ୍ଟରନେଟ୍ କି କୋଉ କୋଉଟା ପାର୍ଟିକୁଲାର ହୁଏ 352ରେ ଆପଣ ଯଦି ଟିକେ ଡିଟେଲ ଯିବେ 352କୁ ମୋତେ ଯଦି 2 ମିନିଟ୍ ଟାଇମ୍ ଦେଲେ ମୁଁ ବି କହିଦେଇପାରିବି ତ 352ରେ ଆପଣ ଯଦି ଡିଟେଲ ଯିବେ ତାହେଲେ ସେ ଭିତରେ ଆପଣ ପାଇପାରିବେ କି କୋଉ କୋଉ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ୍ ସେଥିରେ ସସ୍ପେଣ୍ଡ ଓକେ ସାର୍ ଓକେ ତ ଅଲଟିମେଟଲି ଦ୍ୟାଟ ୱିଲ୍ ଆପଣ 352 ଭିତରେ ଯଦି ପଶିବେ ଆର୍ଟିକଲ 352ର ଯଦି ଟିକେ ଡିଟେଲକୁ ଆପଣ ଯିବେ 352 ଡିଟେଲକୁ ଗଲେ ସେତେବେଳେ ଆପଣ ସେଥିରେ ଜାଣିପାରିବେ 21 ମାସ ହେଇଥିଲା କ'ଣ ଇମର୍ଜେନ୍ସି ଆପଣଙ୍କର 75 ରୁ 77 ତାପରେ ଇନ୍ଦିରା ଗାନ୍ଧୀଙ୍କର ନିର୍ବାଚନରେ ହାରିଗଲେ ଏବଂ ଜନତା ଦଳର ସରକାର ହେଲା 1977 1977 ଗୋଟେ ବର୍ଷ ଏକ୍ସଟ୍ରା ବି ହେଇଥିଲା ତ ସେଥିରେ କିଛି ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ୍ସକୁ ବାତିଲ କରି ଦିଆଯାଏ କେଉଁଥିରେ ନ୍ୟାସନାଲ ଏମର୍ଜେନ୍ସିରେ ତ ଅଲଟିମେଟଲି ଯେତେବେଳେ ଫଣ୍ଡାମେଣ୍ଟାଲ ରାଇଟ୍ କିଛି ବାତିଲ ହେଇଯିବ ଆପଣ ସାମ୍ବାଦିକତା ଉପରେ ବି ତାର ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିବ ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଆପଣ ରାଇଟ୍ ଟୁ ଫ୍ରିଡମ୍ ରାଇଟ୍ ଟୁ ଏକ୍ସପ୍ରେସନ୍ ଅଫ୍ ସ୍ପିଚ୍ ସବୁ ଉଠିଯିବ ତ ପ୍ରଭାବ ପଡ଼ିବ ହିଁ ପଡ଼ିବ ଗୁଡ଼ାଏ ଖବରକାଗଜର ସମ୍ପାଦକମାନଙ୍କୁ ବି ସେତେବେଳେ ଜେଲ୍ରେ ପଠାଇ ଦିଆଯାଇଥିଲା ଓକେ ସାର୍ ଇଫ୍ ଆୱାର ଇନଫର୍ମେସନ୍ ୱାନ୍ ଟୁ କଟିଗଲା କ'ଣ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆସୁଥିଲା କ'ଣ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆସୁଥିଲା ଚାଟ୍ ବକ୍ସରେ ଇଫ୍ ଆୱାର ଇନଫର୍ମେସନ୍ ସାର୍ ଇନକରେକ୍ଟ କ'ଣ ଗୋଟେ କ୍ୱେଶ୍ଚନ୍ ଆସିଲା ଟିକେ ଦେଖନ୍ତୁ ସାର୍ ଆଜ୍ଞା ଆଜ୍ଞା ସାର୍ ଇଫ୍ ଆୱାର ଇଫ୍ ଆୱାର ଇନଫର୍ମେସନ ହଁ ଇନଫର୍ମର ୱାଣ୍ଟ ଟୁ ଅନଡିସକ୍ଲୋଜ୍ ହିମସେଲ୍ଫ ୟା ହାଉ କୁଡ୍ ବି ଏଷ୍ଟାବ୍ଲିଶ୍ ଏ ଫ୍ୟାକ୍ଟ ଇନ୍ ନ୍ୟୁଜ୍ ବ୍ରଡ଼କାଷ୍ଟିଂ ସେ କହୁଛନ୍ତି ଯେଉଁଟା କି ମୁଁ କହିଦେଉଛି ସବୁ ସେ ବିଷୟରେ ମୁଁ କହିଥିଲି ବି ଆପଣଙ୍କୁ ଆଗରୁ ଦେଖନ୍ତୁ ଆପଣ ସବୁବେଳେ ଏମିତି ଲୋକ ପାଇବେ ନାହିଁ ଖବର ଦାତା କି ଯେ ନିଜ ନାଁ ବି ଆପଣଙ୍କୁ କହିବ କି ବାହାରେ ପ୍ରକାଶ କରିବ ଦିସ୍ ଇଜ୍ ଭେରି ଡିଫିକଲ୍ଟ ଇନ୍ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ୍ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଜମ୍ ଏଟା ସମ୍ଭବ ନୁହେଁ ପ୍ରାକ୍ଟିକାଲ୍ ଜର୍ଣ୍ଣାଲିଜମ୍ ଓକେ ସୋ ହିୟର୍ ଏଇ ଏଥିକ୍ସରେ ଆପଣଙ୍କୁ କ'ଣ ବତାଗଲା ୟୁ ହାଭ୍ ଟୁ ସେଭ୍ ୟୁର୍ ଇନଫର୍ମର୍ ଏଥିକ୍ସ ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ମିଡ଼ିଆ ଏଥିକ୍ସ ୟୁ ହାଭ୍ ଟୁ ସେଭ୍ ୟୁର୍ ଇନଫର୍ମର୍ ଆଣ୍ଡ ଇଫ୍ ୟୁ ୱିଲ୍ କୋଟ୍ ହିଜ୍ ନେମ୍ ମୁଁ ଆପଣଙ୍କୁ ନିର୍ଦ୍ଦିଷ୍ଟ ଭାବରେ କହିଲି ସେଥିପାଇଁ ଆପଣ ଯଦି ତା ନାଁ କୋଟ୍ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ତାହେଲେ ୟୁ ମଷ୍ଟ ଟେକ୍ ହିଜ୍ ପରମିସନ୍ ଏଇଟା ହେଉଛି ଏଥିକ୍ସ ଏଇଟା ନିୟମ ନୁହେଁ ଲେଖା ହେଇନି ଆଇନ ନାହିଁ ଏଇଟା କିନ୍ତୁ ଏଇଟା ହେଉଛି ଏଥିକ୍ସ ଏଥିକ୍ସ ମାନେ କ'ଣ ଏଥିକ୍ସ ମାନେ ଯେଉଁ କ'ଣ ଭୁଲ କ'ଣ ଠିକ୍ ଏଥିକ୍ସ ଏଇଟା ଏଥିକ୍ସରେ ମିଡ଼ିଆ ଏଥିକ୍ସରେ ଏଇ ଜିନିଷଟା କୁହାହେଉଛି କି ଇଫ୍ ୟୁ ୱାଣ୍ଟ ଟୁ ଡିସ୍କ୍ଲୋଜ୍ ଦ ନେମ୍ ଅଫ୍ ଦ ଇନଫର୍ମର୍ ୟୁ ମଷ୍ଟ ଟେକ୍ ହିଜ୍ ପରମିସନ୍ କି ମୁଁ ଏଇଟା ଲେଖୁଛି ଆପଣଙ୍କୁ କୋର୍ଟ କରିବି ଯେ ଆପଣ ଏଇଟା କହିଛନ୍ତି ୟୁ ମଷ୍ଟ ଟେକ୍ ହିଜ୍ ପରମିସନ୍ ଦେଟ୍ ଇଜ୍ ଏଥିକ୍ସ ଏନିଥିଙ୍ଗ ଏଲ୍ସ ହ୍ୟାଲୋ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସାର୍ ଆଉ ଆଉ କିଏ ଆସିବାକୁ କହିବାକୁ ପଚାରିବାକୁ ଚାହାନ୍ତି ହ୍ୟାଲୋ ରବି ଶଙ୍କର ନାଉ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ନାଇଁ କିଛି ନାହିଁ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ସାର୍ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ରବି ଶଙ୍କର ସୋ ସାର୍ ୱି ଶୁଡ୍ ଏଣ୍ଡ ଆଟ୍ ହିୟର୍ ଓକେ ନୋ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟସ୍ ଟୁ ବି ୱିଥ୍ ଅସ୍ ଥ୍ୟାଙ୍କ କେତେ ଜଣ ଥିଲେ ସାର୍ ମୁଁ ତ ଦେଖୁନାହିଁ ଏପଟେ ଟୁଡେ ଟୁଡେ ଦେର ଆର 23 ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟସ୍ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଗୁଡ୍ ଆଣ୍ଡ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟଲି ଦେର ଆର 14 14 13 ଓକେ ନୋ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ So thank you, sir, Jayaprakash sir, to be with us and giving deliberating for 1.5 hours. I would like to thank you with us. And again, I would like to thank thank you. Sumita madam. Hello. Hello, thank you, sir. So we should wind up right now. Sir, I'm going to bond with you. Okay. Thank you, everybody. Thank you, sir. Chandrasekhar, thank you.